सुपर टेस्टी फ्रेंच फ्राइज बनाने के लिए आपको आलू के छिलके को पहले करना है अलग, फिर इसे लंबे स्लाइस में करना है कट और फिर इसमें पानी डालकर अच्छी तरह से करना है वॉश। और फिर आपको एक प्लेट में आलूओं को निकाल लेना है, ऊपर से कॉर्नफ्लावर डालना है, कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डालना है और अच्छी तरह से इसे मिक्स कीजिए। फिर गर्मा गर्म ऑयल कीजिए और उसके अंदर इसे डीप फ्राई कीजिए, एकदम क्रिस्पी होने तक आप इसे फ्राई कीजिए और किसी भी चटनी से इसको आप सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी क्रिस्पी बनता है ये स्नैक। इसे आप चाय के साथ सर्व करें या चटनी के साथ।